आ गया। गेट खोल। क्या हुआ? क्या कर रहा है तू? क्या कुछ नहीं कर रहा हूँ। ये बेड की आवाज क्यों आ रही इतनी? अरे वो बेड का थोड़ा स्प्रिंग है ना, वो थोड़ा सा लूज हो गया है। हट, देखो स्प्रिंग देखियो, हटना। क्या हटेगा? हम्म। वो स्प्रिंग है या ये है? नहीं मतलब स्प्रिंग डाउन हो गया तो मैं उसको बोलता कूद कूद के देख। तू डाउन हो गया तभी इतना पसीना आ रहा है। नहीं मैं अब स्प्रिंग ठीक होके बैठा तो कोई आवाज नहीं आ रही, मुझे सिखा रहा है। बंद करो दोबारा, आ भी आएगी फिर से। दिखाओ क्या? क्या आएगी अब? फिर बोल रहे हो भाई।